मैंने अमेज़ॉन से नेचर्स बाउंटी का फिश ऑयल मंगवाया है, तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। पेपर की पैकेजिंग लगा रखी है, एक पन्नी में लपेट रखा है। ये 1200 mg का है ये कैप्सूल, ये देख सकते हैं आप। नेचर्स बाउंटी का मे रिड्यूस रिस्क ऑफ कोरोनरी हार्ट डिजीज़, तो हार्ट के लिए अच्छा होता है ये। इसका एक कैप्सूल खाने के साथ आप ले सकते हैं, तो ये इंफॉर्मेशंस हैं इसमें, ये देख सकते हैं आप। एक्सपायरी डेट दे रखी है। नेचर्स बाउंटी का है ये। तो इस प्रकार की सील लगी होती है इस पे। तो ये यहाँ से आपको इसको पुल करना होगा, खींचना होगा इसको ऐसे खींचिए, ये खुल जाएगा। ये देखिए, ये खुल गया। तो ये इसके अंदर फिश ऑयल्स हैं, आप देख सकते हैं किस तरह के दिखते हैं ये। चलिए इसको मेज़र करके देखते हैं, एक फिश ऑयल की लेंथ कितनी है। तो आप ये देख सकते हैं, इट इज़ मोर देन 1 इंच, 1 इंच से ज़्यादा है ये। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।